ଓଡ଼ିଶାରେ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି ମୁଖ୍ୟ ଅରବିନ୍ଦ କେଜରିୱାଲ ସାମାଜିକ ନ୍ୟାୟ ଅଭିଯାନ ତରଫରୁ ଆୟୋଜିତ ସମାବେଶରେ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି କେଜରିୱାଲ। ପୂର୍ବତନ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀକାନ୍ତ ଜେନାଙ୍କ ଆବାହକତ୍ୱରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ସାମାଜିକ ନ୍ୟାୟ ଅଭିଯାନ ସମାବେଶରେ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି କେଜରିୱାଲ। ସମାବେଶରେ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର ହଜାର ହଜାର କର୍ମକର୍ତ୍ତା ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି। ଗାନ୍ଧି ମାର୍ଗରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ଜନସଭାରେ ସମ୍ବୋଧନ ଦେବେ କେଜରିୱାଲ। ଦୈତାପତି ନିଯୋଗରୁ ଆଜି ହୋଇଛି ବିଭିନ୍ନ ପଦପଦବୀ ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ। ନିଯୋଗର ସଭାପତି ଭାବରେ ରବୀନ୍ଦ୍ର ଦାସ ମହାପାତ୍ର, ଉପସଭାପତି ଭାବରେ ସୂର୍ଯ୍ୟନାରାୟଣ ସ୍ୱାଇଁ ମହାପାତ୍ର, ସମ୍ପାଦକ ଭାବରେ ଦୁର୍ଗାପ୍ରସାଦ ଦାସ ମହାପାତ୍ର, କୋଷାଧ୍ୟକ୍ଷ ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର ଦାସ ମହାପାତ୍ର ନିର୍ବାଚିତ ହୋଇଛନ୍ତି। ସହସମ୍ପାଦକ ଭାବରେ ଅମିତ ଦାସ ମହାପାତ୍ର ନିର୍ବାଚିତ ହୋଇଛନ୍ତି। ପନ୍ଦର ଜଣ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ସଦସ୍ୟ ଏହି ପଦପଦବୀରେ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କୁ ନିର୍ବାଚିତ କରିଛନ୍ତି। ନିଯୋଗର ସ୍ଥାୟୀ ସଭାପତି ନବକିଶୋର ପତି ମହାପାତ୍ର ନିର୍ବାଚନ ଅଧିକାରୀ ଅନ୍ନଦା ଶଙ୍କର ଜେନାଙ୍କୁ ଚିଠି ମାଧ୍ୟମରେ ଅବଗତ କରାଇବା ସହିତ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ପ୍ରଶାସନକୁ ମଧ୍ୟ ଜଣାଇ ଦେଇଛନ୍ତି। ପୂର୍ବରୁ ଦୀର୍ଘଦିନ ଧରି ରହିଆସିଥିବା ସଭାପତି ପଦରୁ ବିଦା ହୋଇଛନ୍ତି ରାମକୃଷ୍ଣ ଦାସ ମହାପାତ୍ର। ଜାନୁଆରୀ 28ରେ ହୋଇଥିବା ଦୈତାପତି ନିର୍ବାଚନରେ ପନ୍ଦର ଜଣ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ସଦସ୍ୟଙ୍କୁ 124 ଜଣ ଦୈତାପତି ସେବାୟତ ନିର୍ବାଚିତ କରିଥିଲେ। ଖଣି ଦୁର୍ନୀତିରେ ନାଁ ଆସିବା ପରେ ଚର୍ଚ୍ଚାରେ ଥିବା ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ଆଇବି ଚନ୍ଦ୍ରକଳାଙ୍କୁ ପଚରାଉଚରା କରାଯାଇଛି। ଲକ୍ଷ୍ନୌରେ ଚନ୍ଦ୍ରକଳାଙ୍କୁ ପାଖାପାଖି 8 ଘଣ୍ଟା ଧରି ପଚରାଉଚରା କରିଛି ଇଡି। ତେବେ ପଚରାଉଚରା ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଚନ୍ଦ୍ରକଳା ମିଡିଆକୁ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ମନା କରିଛନ୍ତି। ଚନ୍ଦ୍ରକଳାଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ତାଙ୍କର ଓକିଲ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଏହି ମାମଲାରେ ପୂର୍ବରୁ ସମସ୍ତ ତଥ୍ୟ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଥିଲା ଏବଂ ନିଜେ ଏବେ ସେ ହାଜର ହୋଇଛନ୍ତି। ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ଇଡିକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସହଯୋଗ କରାଯିବ। हमने पिछली बार अपीयर होके यहाँ डॉक्यूमेंट सबमिट किए थे, आज अपना स्टेटमेंट दे दिया है और इसके अलावा हमारे लिए कुछ भी और बोलना प्रॉपर नहीं, अनुचित होगा। थैंक यू। अभी नहीं, जब बुलाया जाएगा हम आएंगे। थैंक यू। हम लोग सुबह 9:30 बजे से यहाँ थे। आप लोग खनन घोटाले में 8 घंटे की पूछताछ के बाद आईएएस अधिकारी बी चंद्रकला ने ईडी में अपने बयान दर्ज करवाए। इस दौरान बी चंद्रकला ने अपनी संपत्तियों का ब्यौरा और इनकम टैक्स रिटर्न भी ईडी को सौंप दिए। ईडी का सबसे अहम सवाल था कि किस अधिकार के तहत हमीरपुर के डीएम रहते हुए चंद्रकला ने खनन के पट्टों के लाइसेंस बांटे। जवाब में चंद्रकला ने कहा कि उन्होंने सभी लाइसेंस शासन के शासनादेशों के मुताबिक ही किए हैं। अब सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और एनजीटी की खनन पर गाइडलाइंस और उत्तर प्रदेश सरकार के शासनादेशों की रोशनी में ही यह जांच आगे बढ़ेगी। कैमरामैन सर्वजीत के साथ ऋषभ मणि त्रिपाठी, न्यूज 18 लखनऊ। ନାଗରିକ ସଂଶୋଧନ ବିଲ୍କୁ ନେଇ ମଣିପୁରରେ ଅଶାନ୍ତ ବାତାବରଣ। ବିଲ୍କୁ ବିରୋଧ କରି ଆଜି 24 ଘଣ୍ଟିଆ ମଣିପୁର ବନ୍ଦ ପାଳନ କରାଯାଉଛି। ଏମ୍ଏଏନ୍ପିଏସ୍ ସହିତ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦେଇଛି। ଏଥିରେ 66ଟି ସଂଗଠନ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି। ଗତକାଲି ରାତିରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିବା ବନ୍ଦ ଆଜି ରାତି 12 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାଲିବ। ବନ୍ଦର ପ୍ରଭାବ ସାରା ରାଜ୍ୟରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସହରର ସମସ୍ତ ଦୋକାନ, ବଜାର, ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ, ସରକାରୀ ଆଉ ବେସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ, ବ୍ୟାଙ୍କ, ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପ ବନ୍ଦ ରହିଛି। ବନ୍ଦ ଯୋଗୁଁ ଜୀବନଯାତ୍ରା ବି ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି। ବିଲ୍କୁ ବିରୋଧ କରି ପ୍ରତିବାଦ ଜଣାଇବା ପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଓକରାମ ଇବୋବିଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ଏକ ଦଳ ଦିଲ୍ଲୀ ଗସ୍ତ କରିଛି। ପୂର୍ବରୁ ବିପକ୍ଷ ଦଳଙ୍କ ତରଫରୁ ମଧ୍ୟ ଏକ ଦଳ ଦିଲ୍ଲୀ ଗସ୍ତ କରିସାରିଛି। हाल ही में बनाया गया मणिपुर पीपल्स अगेंस्ट सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, यानी मैनपैक जो कहा जाता है, उन लोगों ने मणिपुर में 24 घंटे का यानी जनरल स्ट्राइक ऐलान कर दिया था। कल रात 12 बजे से लेके ये जनरल स्ट्राइक शुरू हो चुकी है। अभी मैं इम्फाल की एक सड़क पे हूँ, आपको दिखाई देगा यहाँ पर गाड़ी का संख्या जो है चलने का पूरा ये पूरा जीरो में आ गया है। अब थोड़ा कुछ आपको मिलेगा यहाँ पर। और एक तरफ मणिपुर राज्य का मणिपुर पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पर इतना तैनात में है कि प्रिकॉशनरी मेजर्स ले रहा है ताकि कुछ ना हो जाए। यहाँ पर आपको देखा होगा यहाँ पर भारी मात्रा में मणिपुर पुलिस का यहाँ पर्सनल यहाँ पर भी दिखाई देगा। और एक तरफ मेरे पीछे आपको दिखाई देगा दूर पे वहाँ पर मणिपुर फायर सर्विस का एक गाड़ी भी वहाँ पर रखा गया है ताकि अगर कुछ हो जाए तो उसका प्रिवेंटिव मेजर्स करने के लिए, लेने के लिए यहाँ पर ये मणिपुर फायर सर्विस का गाड़ी भी रखा गया है। तो ये मतलब है कि ये पूरा ये मणिपुर बंद जो है वो इफेक्टिव से अभी तक चल रही है और बाकी आज के दिन में और भी
यहाँ पर रैली और ये प्रोटेस्ट रैली, प्रोटेस्ट सिट इन प्रोटेस्ट यहाँ पर भी होने जा रहा है और आपको ये खबर आपको देता रहेगा। इम्फाल से कैमरा पर्सन ए बिशोर जी के साथ एनोरेन मैटी, न्यूज 18। राजस्थान जयपुर रे भोजी खाई 100 रु अधिक लोके झाड़ा बांतिरे आक्रांत। जयपुर स्थित रामगंज और शास्त्रीनगर में घटी ए घटना। समस्त आक्रांत एवं बहुत भोजी को जाते भोजी फेर समस्त देह खराब हो जाता। आक्रांत को निकटस्थ हस्पिटाल भर्ती कर उत्तरप्रदेश गाजियाबाद रे अग्निकाण्ड। गाजियाबाद स्थित इकरामनगर रे एक घरे सिलिंडर विस्फोरण अग्निकाण्ड घटी। विस्फोरण मात्रा एत भयावह थिला जे यार प्रभाव रे दुई महला विशिष्ट घरटी संपूर्ण भाव रे पड़ी पाउस। एथिरे जणे महिलांकर मृत्यु होईछि। एथि सहित जणे शिशु और जणे दमकल बाहिनी कर्मचारी गुरुतर भाव रे आहत होईछन्ति। गुरुतरंकु निकटस्थ हॉस्पिटल रे भर्ती करा जायछि। परलोकगत पूर्वतन प्रतिरक्षा मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस आज अंतिम संस्कार करा अपराह्न तीनटा बेले दिल्लीर लोधी रोड रे थिवा स्मशान घाट रे अंतिम संस्कार हेबो। पूर्वरु अंतिम संस्कार बेले बिहार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार कैबिनेट रो बहु सदस्य उपस्थित रहिबे। पूर्वर जॉर्ज फर्नांडिस परलोक आज सकाळे एक प्रार्थना सभा अनुष्ठित हो जाइछि। मंगलवार तांकल परलोक होइथिला। दिल्ली में जारी रही शीतर लहरी थंडा सहित झेपिझेपी वर्षा भी लागी रही। फलरे दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में प्राय समस्त जिले में प्रबल शीत अनुभूत होउछि। पश्चिम राजस्थान में चक्रवात जोगु थंडा अनुभूत होउछि। आज दिल्लीर सर्वनिम्न तापमात्रा 9 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होइछि। आगामी किछि दिन जाए एभली पानीपाग लागी रहिबो बोली विभाग पक्षरु सूचना मिलिछि। सेपटे कश्मीर में भी बरफपात जारी रही। बरफपात जो श्रीनगर और जम्मू जातीय राजपथ अवरोध हो जाए। रास्तार उभय पटे यात्री फसी रही। बरफ सफा करिवारे विलंब होतवारु यात्री माने हैरान होती। अन्यपटे बुधवार राति रामबण जिले में बरफ धसिबारु रास्ता अवरोध हो जाए। आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल थंडा पवन बहिबा सहित भूस्खलन हो पारे बोली पानीपाग विभाग सूचना देछि। मात्र 10 टंकारे विदेश गस्त आउ घोड़ा गाड़ी रे आश्चर्य लगुले कथाटी पूरा सत। आम कहूँ नेपाल जिबा कथा। एमती एक स्थान है बिहार सीतामढ़ी जिलार बैरंगनिया। एठार आपड़ मात्र 10 टंका दे नेपाल जापारे। नेपाल बैरंगनियार दूरता मात्र 4 किलोमीटर। 500 जनसंख्या विशिष्ट यह गाँव लोक मैंने दैनिक काम नेपाल उपर निर्भर करते आ से माने घोड़ा गाड़ी नहीं नेपाल जास करती। एठार आसुवा पर्यटक माने मध्य मात्र 10 टंका दे घोड़ा गाड़ी रे नेपाल बुलिबार मजा उठाऊ। तो क्या गुजारा हो जाता होता है? अब टेम्पू उम्पू चलने से थोड़ा हम लोग को भी मार्जिन हो गया। पहले जितना संख्या था टांगा का देख रहे हैं कम होता जा रहा है। कम तो अब न होने के कारण से तो कम होवे करेगा। कोई नहीं लगाता और हम लोग गरीब आदमी जो टांगा चलाते हैं वो सारा दिक्कत और परेशानी झेल रहा है। रोड में थोड़ा सा भी पूरा रोड जाम रहता है। गाड़ी बस से जगह नहीं है रोड में चलने के लिए गाड़ी। और बॉर्डर नेपाल में जाता है तो उसको तो भंसार करता है बारीकी आदमी का। गाड़ी चल रही है टेम्पो उसका कोई भंसार संसार नहीं करता।